रोज रोज पेट्रोल बढ़ जाता है, रोज पेट्रोल बढ़ जाता है। ठीक है, आज कीमत हो रहा है, कल हो रहा है। इस वजह से तंग पे गया ना, मैंने इसे चार्जिंग पे कर लिया है। ये तकरीबन 2 यूनिटें लगती हैं इसमें। 2 यूनिटों पे चार्ज हो जाता है, सारा दिन ये बेहतरीन चलता है। अब आप चार्ज कर लेते हैं तो ये कितना किलोमीटर चल जाता है? अल्हम्दुलिल्लाह ये 50,000 रुपये मेरा लगा है, तो समझ लें कि पेट्रोल से बिल्कुल जान छूट गई है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं PK24 न्यूज़। नाजरीन, मैंने ये इस नौजवान को देखा कि ये मोटरसाइकिल पे जा रहा था, लेकिन इसके पास जो मोटरसाइकिल है ये पेट्रोल वाला है, लेकिन इसकी आवाज़ नहीं आ रही थी। मैंने इनसे रोक कर पूछा कि आपके मोटरसाइकिल की आवाज़ क्यों नहीं आ रही, तो इन्होंने कहा कि जो है आए रोज़ महंगाई का दौर है, तो आए रोज़ पेट्रोल महंगा होता जा रहा है। मैंने अपने मोटरसाइकिल को जो है बैटरी में ट्रांसफ़र कर लिया। इनसे जानते हैं कि इन्होंने बैटरी में जो मोटरसाइकिल को ट्रांसफ़र किया है कितना खर्चा आया और अब इनकी कितनी बिजली लगती है, क्या वो उसका पेट्रोल के साथ साथ बराबर होता है या नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई, क्या हाल है? सर मैं ठीक हूँ, आप कैसे? ये मोटरसाइकिल को आपने क्या बना दिया? ये पेट्रोल वाला मोटरसाइकिल था, इसे चार्जिंग पे ले आया हूँ। चार्जिंग पे लेके आने का मकसद क्या है? रोज रोज पेट्रोल बढ़ जाता है, रोज पेट्रोल बढ़ जाता है। ठीक है, आज कीमत हो रहा है, कल हो रहा है। इस वजह से तंग पे गया ना, मैंने इसे चार्जिंग पे कर लिया है। अच्छा, इसे चार्जिंग पे आपने कर लिया, तो मुझे ये बताएं कि कितनी यूनिटें इस्तेमाल हो जाती? ये तकरीबन 2 यूनिटें लगती हैं इसमें। 2 यूनिटों पे चार्ज हो जाता है, सारा दिन ये बेहतरीन चलता है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि कितना इसको जब आप चार्ज कर लेते हैं तो ये कितना किलोमीटर चल जाता है? ये तकरीबन अंदाज़न ये 15-20 किलोमीटर चल जाता है। 2 यूनिटें लगती हैं, सारा दिन बाज़ार का काम, घर का काम जितना भी है सारा इसी पे होता है। अच्छा, तो अब आपको सुख हो गया होगा कि पेट्रोल की ज़रूरत नहीं पड़ती। अल्हम्दुलिल्लाह ये 50,000 रुपये मेरा लगा है, तो समझ लें कि पेट्रोल से बिल्कुल जान छूट गई है। सारी ज़िंदगी के लिए? न इसकी ट्यूनिंग है, ना इसका चैन गरारी साइड, ना दूसरा कुछ भी नहीं है इसका। अल्हम्दुलिल्लाह बस 2 यूनिटें लगती हैं, रात को इसको चार्जिंग में लगा दो, सुबह सारा दिन इसको चलाओ बेहतरीन। अच्छा, 50,000 में आपने इसको कंप्लीट कर लिया है। अगर कोई बंदा पुराना मोटरसाइकिल लेके तो उसको चार्जिंग में लेके जा सकता है? बिल्कुल इजीली, मुश्किल नहीं है। किसी भी बाइक वाले के पास जाए या जो कोई अच्छा मैकेनिकल इलेक्ट्रॉनिक्स का काम अच्छा कर लेता है उसके पास जाए, उसे बोले तो वो ये एक बैटरी है, वो चार्जिंग सिस्टम है, थोड़ा सा इतना हैवी काम तो है नहीं है इसमें। अच्छा, मुझे ये बताएं कि अक्सर पेट्रोल वाली गाड़ी को आग लगने का मसला होता है जब उसमें चार्जिंग सिस्टम आ जाता है, इसमें ऐसा कोई मसला तो नहीं? नो नो, कुछ भी नहीं है, ऐसा कोई मसला ही नहीं है इसमें, बेहतरीन है। अभी टैंकी बिल्कुल खाली है? बिल्कुल खाली है, आप देख सकते हैं। ये कुछ भी नहीं है, ये वैसे लगाई हुई है हमने। अच्छा, ये बिल्कुल खाली है। मार के देख सकते हैं इसके अंदर। जी नाजरीन, बिल्कुल जी, ये आप देख सकते हैं कि इन्होंने जो अपना मोटरसाइकिल है इस महंगाई के दौर में आए रोज़ जैसा कि पेट्रोल की कीमत में इजाफ़ा होता जाता है, तो उन्होंने ये सोचा कि ये जो पेट्रोल की तकलीफ़ रोज़ाना झेलनी पड़ती है इसको ख़त्म ही कर दिया जाए, और अपने मोटरसाइकिल को इन्होंने ट्रांसफ़र किया बैटरी में। 50,000 रुपये इसका खर्चा आया है, और 50,000 के बाद ये जब तक ये मोटरसाइकिल चलाएँगे मेरे ख्याल में उस पेट्रोल की इनको टेंशन बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। 2 यूनिट लगती हैं और सारे दिन के काम ये मोटरसाइकिल पर करते हैं। इसी के साथ अपने मेज़बान बिलाल रज़ा को दें इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट प्रोग्राम में। अल्लाह हाफ़िज़।